गाइस, राम राम। कैसे हो आप सब? स्वागत करता हूँ मेरे न्यू यूट्यूब चैनल में। और कई भाई बोल रहे थे कि जो 9099 वाली बुलेट है उसकी वीडियो नहीं आ रही है, उसकी वीडियो डालो, ब्लॉग डालो उसका। तो ये वीडियो उसी के ऊपर है। तो अब दोनों को हम एकांत जगह पे लेके जा रहे हैं ताकि उस कोई डिस्टर्ब ना हो उससे ज़्यादा। तो चलो फिर ठीक है, अब ब्लॉग शुरू करते हैं। तो आप लोग वीडियो में नए हैं तो लाइक, कमेंट, शेयर एंड सब्सक्राइब करें ज़रूर। तो चलो वीडियो शुरू करता हूँ। तो भाई ये है 99 मॉडल, 99 मॉडल है ये। और इसके बारे में जो मैं आपको बताने वाला हूँ, इसमें बहुत अच्छी अच्छी बेसिक चीज़ें हैं। भले ये इंजन अब बंद हो गया है। सबसे पहली चीज़ देखो, इसमें राउंड बैंड गिरा हुआ है और बड़ा पंजाब लगा हुआ है। लेकिन जो इसके अंदर की जो साउंड बनाने का जो जरिया है वो है इसकी क्रैंक। 14 किलो की क्रैंक होती है इसके अंदर। और 2003 के बाद ये चेंज हो गया था, 2005 के बाद ये चेंज हो गया था। इसमें हल्की क्रैंक आनी शुरू हो गई थी। लेकिन ये जो 14 किलो की क्रैंक है ये बहुत हैवी साउंड बना देती है और इंजन इससे बहुत हीट हुआ करता था, काफ़ी हीट हुआ करता था। अब आप देख सकते हो इसकी लुकिंग पीछे की। इसमें सिंगल सीट, इंडिकेटर हटा रहे हुए हैं भैया ने, एलॉय व्हील डल गया इसमें ब्लैक। और ये खड़ी है सामने अपनी वाली 2004 मॉडल। इसमें 12 किलो की क्रैंक है। जब मेरा इंजन खुला था तो मैंने इसका वेट कराया था, तो 12 किलो क्रैंक का वेट था इसका। आवाज़ इसमें थोड़ा नॉर्मल ही रहती है, अच्छी आवाज़ है। लेकिन यह है कि साइलेंट मोड रहती है बहुत ज़्यादा। साउंड एक्सीलेटर खींचने पे ही देती है और हीटिंग बिल्कुल भी नहीं देती। ये आराम से 100 किलोमीटर पार चली जाती है, कोई दिक्कत इसमें नहीं होती। और इसमें भी राउंड बैंड गिरा हुआ है और बड़ा पंजाब लगा हुआ है। आवाज़ दोनों की सेम नहीं है। सेम ये है कि उसमें 99 वाली में हैवी साउंड मारती है काफ़ी, मतलब जो पब्लिक जिसे डिस्टर्ब होती है वो वाला साउंड इसमें बना हुआ है पूरा का पूरा। और इसकी मेन रीज़न वही है इसका क्रैंक का। और जो मेरी वाली है इसमें 2004 मॉडल, ये बहुत साइलेंट गाड़ी है, काफ़ी अच्छी है, परफॉर्मेंस भी अच्छी है। और दूसरा इसका एवरेज भी अच्छा है। मेरा कम से कम 31 से 32 का एवरेज अब आ रहा है गाड़ी का। और पीछे वाली का मैंने इस गाड़ी का टेस्ट लेने की कोशिश की, इसकी आवाज़ सुनाता हूँ मैं।